तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। Ah!
शुरुआत तो हो गई, अब अंत होना है। तो अंत उस कविता से जिस कविता ने ब्रह्मांड का अर्थ थोड़ा बहुत समझाया है। एक शून्य चाहिए, एक शून्य चाहिए, ठहरा ठहरा रुका रुका विचारों का मौसम, तापमान भी न्यून चाहिए, एक शून्य चाहिए, एक शून्य चाहिए, ठहरा ठहरा रुका रुका विचारों का मौसम, तापमान भी न्यून चाहिए, एक शून्य चाहिए। शून्य सफल है शून्य से ही, शून्य असफल है शून्य से ही, शून्य सफल है शून्य से ही, शून्य असफल है शून्य से ही, शून्यों का अभी अर्थ न पूछो मुझ जैसे अर्थ शून्य से ही। शून्यों का कब कहाँ ठिकाना, शून्यों का कैसे मिल पाना, शून्यों का कब कहाँ ठिकाना, शून्यों का कैसे मिल पाना, जिस संख्या से करो कम गुणों मिलाओ फिर भी शून्य है पाना। शून्य सरल है दुनिया का स्तर, शून्य सरल है दुनिया का स्तर, शून्य से डरता मनुजो ईश्वर, शून्य भंवर है फंस जाएगा, शून्य भंवर है फंस जाएगा, शून्य है बंधन डस जाएगा, शून्य विविधता ना दिखलाए, शून्य न भाषा कोई सिखाए, शून्य है अलग एक सा दिखता, शून्य बस स्वयं को शून्य दिखाए। गर्भ शून्य था माँ जब जन्मी, गर्भ शून्य था माँ जब जन्मी, मैं था शून्य गर्भ जब जन्मा, शून्य सफर से शून्य सफर तक, शून्य सफर से शून्य सफर तक, शून्य से ऊपर शून्य बसर तक, मैं अब शून्य एक बनना चाहूँ, हूँ एक शून्य गर ना बन पाऊँ, हूँ एक शून्य गर ना बन पाऊँ।